part of the game. It's a rich thing. हेलो फैमिली, तो कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। तो आज हमारे पास आ चुका है बोट का लेटेस्ट कॉम्पैक्ट साइज ब्लूटूथ स्पीकर बोट स्टोन 620। तो अगर इसकी प्राइसिंग की बात करी जाए तो अभी इसकी लॉन्चिंग प्राइस है 1500 रुपए। इसका परचेस लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप इसकी प्राइसिंग चेकआउट कर सकते हैं। तो आज हम इसके सारे फीचर्स को टेस्ट करेंगे, साथ ही इसके प्रोज एंड कॉन्स के ऊपर बात करेंगे। तो अगर आप 1500 रुपए के आसपास एक ब्लूटूथ स्पीकर लेने की सोच रहे हैं तो आप इस वीडियो का एंड तक देखते रहिएगा। वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए, एंड अगर आप चैनल पे नए हैं तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसे और इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए। तो ऑलमोस्ट हमारे 48,000 सब्सक्राइबर कंप्लीट होने वाले हैं। फटाफट से 50,000 करवा दीजिए। वीडियो को शेयर करिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। तो इसकी बॉक्स पैकेजिंग हम देखें तो बॉक्स के टॉप में स्टोन 620 की ब्रांडिंग है, मूव इन एंड ग्रूव इन। सामने की तरफ इसके स्पेसिफिकेशन मेंशन किए गए हैं, जिसके ऊपर आगे हम डिटेल में बात करेंगे। यहाँ पे इसकी प्राइसिंग 3,990 रुपए मेंशन है, बट इसकी एक्चुअल प्राइसिंग मैं आपको बता चुका हूँ। तो फटाफट से इसकी अनबॉक्सिंग हम कर लेते हैं। तो बॉक्स में दी गई है टाइप सी केबल, ऑक्स केबल, वारंटी कार्ड, बोट की कैटलॉग एंड यूजर मैनुअल। तो स्पीकर 4 कलर ऑप्शन में अवेलेबल है। हमारे पास रेड कलर है, आप इसे ब्लैक, ग्रे एंड ब्लू में भी परचेस कर सकते हैं। तो सबसे पहले इसका फिजिकल ओवरव्यू हम देख लेते हैं। ओवरऑल बॉडी के ऊपर फैब्रिक यूज किया गया है, जिससे इसमें फिंगरप्रिंट वगैरह आसानी से नहीं लगते हैं। राइट एंड लेफ्ट पार्ट में सिलिकॉन मटेरियल यूज किया गया है, जो उसको थोड़ा सॉफ्ट फील देता है। एंड विजिबल बेस रेडिएटर पे राइट एंड लेफ्ट पार्ट में दिए गए हैं, जिसके ऊपर बोट का लोगो है। इसके ऊपर के पार्ट में एक स्ट्रैप दिया गया, इसको कैरी करने के लिए यहाँ पे इसके बटन दिए गए हैं। तो सबसे पहले बटन है पावर एंड कॉलिंग बटन, वॉल्यूम रॉकर्स, एम यानी मोड बटन, जिससे आप FM एंड TWS मोड को ऑन कर सकते हैं। एंड इसके पास में इसका IO कंपार्टमेंट भी दिया गया है। सबसे पहले यहाँ पे दिया गया टाइप सी पोर्ट, इसको चार्ज करने के लिए ऑक्स पोर्ट, USB पोर्ट भी इसमें दिया गया है। तो पेन ड्राइव से भी आप सॉन्ग्स को प्ले कर सकते हैं, बट 64 GB तक के पेन ड्राइव को सपोर्ट करता है। वेट है इसका तकरीबन 520 ग्राम, लेंथ है इसकी 7.5 इंच, विड्थ है इसकी ऑलमोस्ट 2.6 इंच। पावर आउटपुट की बात की जाए तो स्पीकर 12 वाट RMS सपोर्ट के साथ आता है, एंड इसमें 6 वाट के ड्यूअल स्पीकर दिए गए हैं इसके फ्रंट पार्ट में। 2500 mAh की बैटरी कैपेसिटी इसमें दी गई है, एंड कंपनी क्लेम करती है कि आप इसको 10 आवर तक प्ले कर सकते हैं 60% वॉल्यूम पर। बट अगर आप इसको हायर वॉल्यूम में प्ले करते हैं 80-90% पे, तो आप इसको 5 से 6 घंटे तक काफी आराम से प्ले कर सकते हैं। IPX4 रेटेड है, तो हल्के फुल्के वाटर स्प्लैशेस में कोई भी इशू नहीं आएगा। एंड कनेक्टिविटी के लिए ब्लूटूथ 5.0 का सपोर्ट इसमें दिया गया है। तब इसको अपने फोन से कनेक्ट करके हम चेकआउट कर लेते हैं। तो इसको ऑन हम कर लेते हैं। तो एक चीज बोट ने इस बार अच्छी करी है कि इसमें कोई भी इरिटेटिंग सी स्टार्टअप वॉइस नहीं दी है। तो यहाँ पे स्टोन 20 लिखा हुआ चुका है, पेयर। तो सक्सेसफुली कनेक्ट हो चुका है, एंड आप इसका बैटरी लेवल अपने फोन पे चेकआउट कर सकते हैं। तो क्योंकि इसमें इनबिल्ट FM का सपोर्ट भी दिया गया है, तो FM को भी हम चेकआउट कर लेते हैं। तो FM प्ले करने के लिए सबसे पहले आपको उसको टाइप सी केबल को इसमें इंसर्ट करना होगा, क्योंकि ये एंटीना की तरह वर्क करती है। इसके बाद एम बटन को एक बार प्रेस कर दीजिए, एंड FM मोड पे एंटर ये हो जाएगा। FM मोड। इसके बाद चैनल को स्कैन करने के लिए आपको एम बटन को लॉन्ग प्रेस करना है, एंड जैसे इसका स्कैन कंप्लीट हो जाएगा, प्लस एंड माइनस बटन से जो है चैनल को चेंज कर सकते हैं। तो अब इसका एक साउंड टेस्ट हम कर लेते हैं। तो साउंड टेस्टिंग के लिए मैं अपने प्रोफेशनल माइक्रोफोन का यूज़ करने वाला हूं। तो यहाँ पे मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप अपने हेडफोन्स का यूज़ करें। साथ ही मैं साउंड टेस्टिंग के लिए नॉन कॉपीराइट म्यूजिक को यूज़ करने वाला हूँ। तो अगर आप हिंदी या पंजाबी सॉन्ग्स में इसका साउंड टेस्ट देखना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम या फेसबुक पर फॉलो कर सकते हैं। To give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, they'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, they'll be calling me royalty.
तो अब बात कर लेते हैं सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट यानी इसके साउंड आउटपुट की। सबसे पहले लो एंड फ्रीक्वेंसी यानी बेस की हम बात कर लेते हैं। तो इसमें आपको बूमी या एक्स्ट्रा बेस तो नहीं मिलता है, इसका बेस आउटपुट काफी डिसेंट आप बोल सकते हैं। तो जब म्यूजिक आप प्ले करते हैं तो बेस आपको फील होता है, बट उतना थम्पी या एक्स्ट्रा बेस आपको फील नहीं होगा जैसे आपको बोट के अदर स्पीकर्स में फील होता है। तो अगर आप बोट के स्पीकर्स यूज करते थे या करते होंगे तो आपको पता होगा कि जो बोट के स्पीकर्स होते हैं वो मेनली बेस सेंट्रिक होते हैं, यानी इनमें लो एंड फ्रीक्वेंसी को काफी बूस्ट किया जाता है जिससे उनका बेस आउटपुट काफी थम्पी आता है। एक्स्ट्रा बेस का सपोर्ट कंपनी प्रोवाइड करती है, बट इस केस में कंपनी ने एक्स्ट्रा बेस या बूमी बेस इसमें प्रोवाइड नहीं किया है। तो अगर आपको ज्यादा हैवी या थम्पी बेस पसंद है तो उसका बेस आपको थोड़ा निराश कर सकता है। अब बात कर लेते हैं हाई फ्रीक्वेंसी यानी ट्रेबल्स की। तो हाई एंड फ्रीक्वेंसी इसकी काफी मुझे शार्प लगी, काफी अच्छा ये हाई एंड फ्रीक्वेंसी में परफॉर्म करता है, इंस्ट्रूमेंटल सेपरेशन को काफी अच्छे से हैंडल कर लेता है। अब मिड्स यानी वोकल्स की बात की जाए तो वोकल्स क्लैरिटी भी इसकी मुझे काफी पसंद आई। तो अगर आप मूवीज देखते हैं, ऑनलाइन शोज देखते हैं तो वोकल्स क्लैरिटी में ये आपको बिल्कुल भी निराश नहीं करेगा। तो अगर लो एंड फ्रीक्वेंसी को हम छोड़ दे तो हाईज एंड मिड्स में काफी अच्छा खासा परफॉर्म करता है, कोई भी फ्रीक्वेंसी इसमें एक दूसरे को ओवरलैप नहीं करती है। अब अगर डिस्टॉर्शन की बात करी जाए तो मैंने 100% वॉल्यूम में यहाँ पे म्यूजिक को प्ले किया है एंड मुझे इसमें बिल्कुल भी डिस्टॉर्शन फील नहीं हुआ। लाउडनेस की बात की जाए तो 12 वॉट RMS सपोर्ट के साथ स्पीकर आता है एंड 12 वॉट के हिसाब से इसकी लाउडनेस काफी अच्छी है, एक मीडियम साइज के रूम के लिए ये इनफ है। तो अब जो आप साउंड सुन रहे हैं आप बोट स्टोन 620 के माइक्रोफोन के थ्रू सुन रहे हैं, तो आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको इसकी माइक्रोफोन क्वालिटी कैसी लग रही है। तो अब बात कर लेते हैं इसके प्रॉज एंड कॉन्स की। तो सबसे पहला प्रोजेक्ट में इनबिल्ट माइक्रोफोन का सपोर्ट दिया गया है, तो कॉल को डायरेक्टली अपने स्पीकर में अटेंड कर सकते हैं। TWS का सपोर्ट है, तो आप 2 स्पीकर एक साथ कनेक्ट कर सकते हैं सेम मॉडल के स्टीरियो साउंड के लिए। ऑक्स के साथ इसमें USB का सपोर्ट भी दिया गया है, तो पेन ड्राइव से भी आप सॉन्ग्स को प्ले कर सकते हैं एंड FM का सपोर्ट भी इसमें दिया गया है। कॉन्स की बात की जाए तो प्राइस पॉइंट के हिसाब से कंपनी ने ठीक ठाक फीचर्स इसमें प्रोवाइड करे हैं, बट फिर भी कॉन की बात की जाए तो IPX 4 ही रेटेड है, अगर 7 की रेटिंग होती तो और भी बेटर होता। तो अब इन द लास्ट बात आती है कि आपको स्पीकर परचेज करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहली बात, अगर आप एक बेस लवर हैं, आपको एक्स्ट्रा बेस एंड बूमी बेस पसंद है तो ये स्पीकर आपको पसंद नहीं आने वाला है। स्पीकर मैं आपको तब रिकमेंड नहीं करता हूँ, बट अगर आप इस तरीके के पर्सन है जो बेस को फोकस ना करके क्लैरिटी को ज्यादा फोकस करता है तब आपको ये बजट में पसंद आने वाला है। तो अगर आपको 1500 रुपए के अंदर स्पीकर चाहिए, इसकी क्लैरिटी काफी अच्छी हो, इसमें FM का सपोर्ट हो, USB का इसमें सपोर्ट हो ताकि पेन ड्राइव से आप सॉन्ग्स को प्ले कर पाए, तो डेफिनेटली आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। ऑलराइट गाइस, तो हमारा आज का वीडियो। तो आपको स्पीकर कैसा लगा, क्या आप इसे परचेस करना पसंद करेंगे एंड इससे रिगार्डिंग आपके मन में कुछ क्वेश्चंस हैं जो आप पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। तो मैं ऋतिक, मैं मिलता हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में।